एक छोटे से गांव में एक किसान रहता था। उसका खेत शांत दिखता था, लेकिन वहां रहने वाले पक्षी हमेशा डरे रहते थे। हर दिन किसान किसी न किसी पक्षी को पकड़कर ले जाता था। उसी खेत में एक माँ पक्षी रहती थी, जिसकी पूरी दुनिया उसका छोटा बच्चा था। एक रात माँ ने तय किया, अगर बच्चा यहां रहा तो उसकी जिंदगी खतरे में होगी। दिल पर पत्थर रखकर वह अपने बच्चे को खेत से दूर छोड़ आई। सुबह बच्चा एक पेड़ के नीचे पहुंचा, जहां एक दयालु पक्षी ने उसे सहारा दिया। उधर खेत में मां पक्षी आसमान देखकर अपने बच्चे की सलामती मांगती रही। कभी कभी अपनों को बचाने के लिए खुद से दूर करना पड़ता है।